बोट 190F हमारे हाथ आ चुके हैं दोस्तों, और 2021 में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आखिर आप स्पीकर ले सकते हैं या फिर नहीं। वैसे तो ले सकते हैं, लेकिन लेने से आपको फ़ायदा मिलेगा या फिर नहीं वो चीज़ आपको बताने वाला हूँ। और इसमें सारे टेस्टिंग हो जाएंगे, स्पीकर के लेटेंसी टेस्ट हो जाएगा, क्योंकि यार इसमें ब्लूटूथ 5.0 है। गेमिंग के मामले में आपको कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं चाहिए, तो लेटेंसी टेस्ट उसके लिए करके दिखाऊंगा। फिर साउंड क्वालिटी भी टेस्ट कर दूंगा मतलब उतना क्वालिटी तो सुना नहीं सकता, लेकिन सुनाने की कोशिश भी कर दूंगा अगर हो सके तो। और इसके साउंड को एग्जैक्टली डिफाइन करने के लिए जो भी मुझे बोलना होगा वो सारी चीज़ मैं इधर बोल दूंगा। और फिर इसका बैटरी का टेस्टिंग तो होगा ही। IPX7 वाटर रेजिस्टेंट मार्क के साथ आता है, तो भाई वाटर टेस्ट करें या ना करें, छोड़ो नहीं करते हैं यार। IPX7 मार्क लग चुका है तो भाई आप तो जानते ही हैं, बहुत काफ़ी अच्छा खासा वाटर रेजिस्टेंस दे देता है। वैसे तो आप पानी के अंदर रहने वाले हो नहीं, अपना घर तो पानी के अंदर है नहीं, तो आप इसे पानी के अंदर क्यों यूज़ करोगे। अगर कहीं पे एक्सीडेंटली गिर गया तो उससे ये काफ़ी अच्छा खासा प्रोटेक्शन दे देगा। और वैसे भी यार IPX7 का मतलब ये भी है कि आप 1 मीटर के डेप्थ के अंदर स्पीकर को 30 मिनट्स तक मैक्सिमम ऑपरेट कर सकते हैं। उससे ज़्यादा ऑपरेट किए तो ये खराब हो जाएगा। डिब्बे के बाहर लिखा है 5 वाट का साउंड आउटपुट देता है, 52 mm का फुल रेंज ड्राइवर है, 4 आवर्स तक का प्लेबैक है। मेरे हिसाब से दोस्तों इसका बैटरी उतना सही नहीं है 2021 के स्पीकर्स के साथ कंपैरिजन करें तो, लेकिन अगर आप बैटरी को कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे तो ये काफ़ी अच्छा खासा स्पीकर हो सकता है या नहीं, अभी इस वीडियो में टेस्ट करके बताऊंगा। और फिर एट द एंड लिखा है ब्लूटूथ 5 के साथ आता है, और साइड में पीछे की तरफ कुछ नहीं मिलता है। यहाँ लिखा है पैकेज कंटेंट्स ब्लूटूथ स्पीकर, माइक्रो यूएसबी केबल, 3.5 mm जैक, मैनुअल, वारंटी कार्ड। भाई मैनुअल को कौन पढ़ता है, सीधा डिब्बा खोलते हैं। इसका डिब्बा काफ़ी स्ट्रॉन्ग है यार, तो डैमेज होने का तो कोई चांस बनता नहीं है। फिर भी देखते हैं भाई अंदर कैसा है। अंदर काफ़ी अच्छा खासा है। ब्लूटूथ स्पीकर हाथ में आते ही बहुत अच्छा फील लगता है, क्योंकि यार इसका बिल्ड क्वालिटी वैसा ही है, बहुत ड्यूरेबल होने वाला है ये स्पीकर मेरे हिसाब से। और यार मैं आपको एक सीक्रेट बात बताता हूँ, मैं ये स्पीकर काफ़ी दिनों से खरीद रखा था। फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डे जो अक्टूबर 2020 को आई थी, उस वक्त मैंने बहुत सारे गैजेट ऐसे खरीद लिया था और अभी रिव्यू कर रहा हूँ, इसलिए मुझे मिमिक करना पड़ रहा है कि मैं ये स्पीकर को पहली बार देख रहा हूँ। ट्रांसपेरेंसी मैटर करती है ना, इसलिए मैंने बता दिया भाई। ये सारे सामान साइड में हटाते हैं और इस स्पीकर के बारे में मैं आपको थोड़ा बहुत बता देता हूँ। इसके फिजिकल फीचर्स के बारे में पहले बताता हूँ। इसका जो स्ट्रैप है ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, देखो बहुत स्ट्रॉन्ग है यार, आपके शूलेस से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। इसे आप बाइक में, साइकिल में कहीं पे भी लटका के जा सकते हैं। अगर आप साइकिलिस्ट हैं या फिर बाइकर हैं और वीकेंड कहीं ट्रिप मारते हैं, घूमने फिरने जाते हैं, तो ये स्पीकर आपके लिए काफ़ी सही रहेगा। लेकिन एक कंडीशन यहाँ है कि इसका मैक्सिमम प्लेबैक टाइम 4 आवर्स का क्लेम कर रखा है कंपनी ने। मैं इसे टेस्ट करके भले ही बता दूंगा, लेकिन आपको ये भी चीज़ ध्यान में रखना है कि मैक्सिमम इसका प्लेबैक टाइम 4 आवर्स का है। 3.5 तक आप उम्मीद कर सकते हैं, 4 तक उम्मीद ना करें, क्योंकि यार अगर आप बाहर प्ले कर रहे हैं तो मोर देन 70-80% वॉल्यूम में आपको प्ले करना होगा। और 70-80% वॉल्यूम में मुझे नहीं लगता, मेरे इतने सारे स्पीकर टेस्ट करने के एक्सपीरियंस के बाद मुझे नहीं लगता कि ये स्पीकर 4 आवर्स का बैटरी बैकअप दे सकता है। अब उसे हटाते साइड में, इसके फिजिकल फीचर्स के बारे में बात करते हैं। मुझे सबसे अच्छी चीज़ ये लगी कि इसका जो बटन्स हैं वो ऐसे बाहर को एक्सट्रूड हुए हैं, मतलब आप हाथ में टच करके ही पता कर सकते हैं कि माइनस बटन है, प्ले पॉज बटन है या फिर प्लस बटन है। तो ये काफ़ी यूज़फुल चीज़ दे रखी है इन लोगों ने। और साइड में आपको मिलता है पावर बटन, एक मोड बटन इसीलिए क्योंकि ऑक्सिलरी और ब्लूटूथ में स्विच करना है। SD कार्ड नहीं मिलता यहाँ, वो बोट 160 में मिलता है। अगर आपको बोट 160 लेना है SD कार्ड प्लेबैक के साथ, तो उसका रिव्यू भी इधर दे रखा है मैंने, आप जाके देख सकते हैं उसे। और यार अगर इसके वाटरप्रूफ पैडिंग को खोलेंगे तो इसके अंदर USB चार्जिंग पोर्ट मिलता है और एक ऑक्सिलरी पोर्ट मिलता है। फिजिकल फीचर्स में इतना ही। ब्लूटूथ 5.0 के साथ आता है, इसीलिए मैं अभी टेस्टिंग करने वाला हूँ गेम के साथ।
यार आप लोग लेटेंसी टेस्ट तो देख चुके हैं, तो आप अपना जजमेंट ले सकते हैं स्पीकर के बारे में। वैसे अगर ऑक्सिलरी के साथ कनेक्ट करेंगे तो बिल्कुल भी लेटेंसी नहीं होगा, वो तो मैं गारंटी दे सकता हूँ आपको, क्योंकि यार ऑक्सिलरी के साथ कोई भी चीज़ लेटेंसी नहीं दिखाता। भले ही आपका ईयरफोन हो, भले ही कोई भी वायर्ड चीज़ें लेटेंसी नहीं दिखाती हैं, ऐसे वायरलेस चीज़ों में ही लेटेंसी आता है। अब यार बात करते हैं सबसे मेन चीज़ जिसके लिए आप स्पीकर्स खरीदते हैं, हेडफोन्स खरीदते हैं, ऑडियो डिवाइसेस खरीदते हैं, वो है साउंड को एंजॉय करने के लिए। और अभी हम बात करने वाले हैं इसके साउंड क्वालिटी के बारे में। साउंड क्वालिटी में आपको बेस इसका ठीक ठाक मिलेगा, उतना भी पंची नहीं मिलेगा जितना कि आपको बाकी अलग अलग स्पीकर्स में मिलते हैं। बेस के मामले में मेरा फेवरेट स्पीकर है फिलिप्स का BT40, लेकिन इसका भी बेस कुछ कम नहीं है, बेस बैलेंस्ड है, काफ़ी बैलेंस्ड है, वेल बैलेंस्ड है। और वोकल्स के बारे में बात करें तो यार वोकल्स थोड़ा शार्प साइड में है। जैसे यार अरिजीत सिंह अगर गाने गा रहे हैं तो उनके गाने में उनका वॉइस थोड़ा पतला सुनाई दे सकता है आपको, क्योंकि यार इसमें ट्रेबल्स थोड़ा प्रोमिनेंट है। लेकिन वोकल्स में क्या होता है, बेस और ट्रेबल का जो बैलेंस बनना चाहिए वो उतना ज़्यादा मुझे नहीं मिला, क्योंकि यार जो रॉनेस होती है वॉइस का, जो रियल वॉइस होती है अरिजीत सिंह जैसे सिंगर्स की, वो बहुत अट्रैक्टिव होती है, और वो चीज़ मुझे यहाँ इस स्पीकर में देखने के लिए नहीं मिला। लेकिन यार इसका इंस्ट्रूमेंटल्स बहुत सही है, मेरे को तो बहुत पसंद है। बेस वेल बैलेंस्ड है, वोकल्स में थोड़ा दिक्कत है, ट्रेबल्स ज़्यादा प्रोमिनेंट हो जाते हैं, बेस थोड़ा झुक जाता है उसके सामने, लेकिन इंस्ट्रूमेंटल्स बहुत औसम है। पॉडकास्ट सुनने के लिए ये बहुत सही है। ऑनलाइन अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं और आपके टैबलेट या फिर कंप्यूटर का, लैपटॉप का वॉल्यूम उतना तेज़ नहीं है, तो आप इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन लेटेंसी का बस देख लीजिएगा, लेटेंसी आपको सही मिल रहा है गेमिंग में तो ऑब्वियसली जूम कॉल्स या फिर ऐसे ऑनलाइन क्लासेस में भी सही ही मिलेगा, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं उसके बारे में। या इसके गेमिंग का लेटेंसी टेस्ट तो आप देख चुके हैं, तो लेटेंसी सही लगा तो ले लीजिए, नहीं तो मत लीजिए। लेकिन इसके गेमिंग के साउंड क्वालिटी के बारे में मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ, क्योंकि यार मैं अपने माइक्रोफोन से आपको जो आवाज़ सुनाऊंगा वो एक्चुअली सही नहीं सुनाई देगा अगर आप अपने स्पीकर से सुन रहे हैं। लेकिन अगर आप अपने हेडफोन से सुन रहे हैं तो भी आपको उतना ज़्यादा क्लियर कट एस्टिमेशन नहीं मिल सकता है, क्योंकि मेरे पास उतना हाई क्वालिटी का माइक्रोफोन अभी नहीं है। आगे चल के मैं आपको वो भी शायद दिला दे सकता हूँ अगर आपका सपोर्ट रहा तो। मेरे हिसाब से मशीन गन के साउंड को काफ़ी अच्छा खासा बेस ट्रेबल के साथ बैलेंस कर रहा था। ये फुटस्टेप्स काफ़ी क्लियर थे, कार्स के साउंड्स काफ़ी क्लियर थे, और टैंक्स के जो बेसी साउंड हैं वो भी काफ़ी सही थे। अपना जैसे हेडफोन में लगता है, जैसे एक्सपीरियंस मिलता है वैसे मिलता है। लेकिन यार हेडफोन का 3D एक्सपीरियंस इधर नहीं मिल सकता ऑब्वियसली, क्योंकि ये मोनो चैनल स्पीकर है। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई, ये रिव्यू पसंद आई, हेल्पफुल लगी तो यार लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। गुड बाय।